सुरक्षा भी चाहते हैं। शाहजहांपुर के सुजालपुर इलाके में बीते दिनों पश्चिम रेलवे मुंबई के महाप्रबंधक वार्षिक निरीक्षण पर आए, जहां पर उन्होंने स्टेशन परिसर की व्यवस्थाओं का मुआयना भी किया और रेलवे अधिकारियों को आपातकालीन उपकरणों का यूज करने के लिए डेमो दिया। इमरजेंसी सिग्नल के रूप में उपयोग होने वाली चार्जेबल बैटरी की जांच की और अधिकारियों से उसे चार्ज करने की स्थिति पर सवाल भी किए। वहीं आपात स्थिति में मरीजों के इंजेक्शन की एक्सपायरी डेट पंजी में दर्ज न होने पर नाराजगी भी व्यक्त की। साथ ही रेलवे सुरक्षा बल पुलिस चौकी प्रभारी उप निरीक्षक R.K. शर्मा को जीएम ने स्मार्ट पुलिसिंग के लिए पुरस्कृत भी। और आज ये बदनाम बच्चों का मार्केट निषेध था, जो कि हम लोगों ने जो हमारी रेलवे की काउंट स्टार्ट होती है के बाद आज हमने शुरू किया और हमारे इसमें हमारे हेड ऑफ डिपार्टमेंट तो इस चीज का ब्रिज का ट्रैक का सब निरीक्षण करते जा रहे हैं। सतना के केंद्रीय